अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक हो गए। आज डीजल भरवाना था, मैं अपनी मशीन पे आता हूँ, ऑटो वाला का वेट कर रहा था तो सोचा कुछ काम वाम कर लेता हूँ। चैन मिट्टी में, देखो मिट्टी कितनी चैन के अंदर थी तो मैं वो छुड़ाने लगता हूँ। उसके बाद फिर मैं छुड़ाते छुड़ाते कुछ बच्चे आ जाते हैं तो फिर वो बच्चे मुझे देखते हैं कम करते तो बोलते भैया मैं भी करूँ, तो मैं दे देता हूँ अब उनको भी अपना हथियार निकाल के मशीन में से। फिर वो लोग भी एकदम मेहनत के साथ करने लगते हैं बिना कुछ सोचे समझे। तो मैं खुश होके उन्हें 100 की हरी पत्ती भी निकाल के देता हूँ। उसके बाद वो खुशी से उछलने लगते हैं, फिर वो अपने घर चले जाते हैं खुशी खुशी। उसके बाद फिर मेरी गाड़ी आती है, मैं पेट्रोल पंप पे चला जाता हूँ, डीजल भरवा कर फिर मैं वहां से आ जाता हूँ।